नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इस ड्रिल मशीन को बनाएंगे। आज हम इस ड्रिल मशीन के प्रॉब्लम को देखेंगे और उसके बाद इस मशीन को हम बनाकर आपको दिखाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को जरूर से जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम इस ड्रिल को बनाते हैं। तो प्रॉब्लम जानने के पहले हम इस ड्रिल को पावर देकर चेक करेंगे। तो पावर बोर्ड अब इसके बाद ऑन करेंगे। अब इसे चलाकर देखते हैं ये चलता है या नहीं। तो देखिए दोस्तों, इस ड्रिल के अंदर से बहुत ज़ोर से आवाज़ आ रही है और ड्रिल के चोक का भी बैलेंस गड़बड़ है। फिर एक बार हम चालू करके इसे देखते हैं। तो इस तरह के प्रॉब्लम इस ड्रिल में आ रही है। चलिए अब इस ड्रिल को हम बनाते हैं। तो हम इस ड्रिल को खोल लेते हैं, उसके बाद हम इस वीडियो में आते हैं। तो दोस्तों, हमने ड्रिल मशीन के कवर को खोल लिया है। अब ये चेक करते हैं इस ड्रिल में क्या खराबी है। हम ये देखेंगे कि इसके अंदर से जो तेज आवाज़ आ रही थी और चोक का बैलेंस भी गड़बड़ा गया था, वो किस कारण से हो रहा है। तो सबसे पहले हम इधर से चेक करेंगे। तो देखेंगे इसका बैलेंस क्यों गड़बड़ाया। तो चोक को निकालेंगे हम। चोक को चेक करेंगे कि इसका कोई सॉफ्ट वगैरह ज़्यादा घसा है कि नहीं। तो चोक बिल्कुल सही है। उसके बाद कैम होल्डर, इस कैम होल्डर को चेक करेंगे और इसके बूस्ट को। तो दोस्तों, इसके बूस्ट में जो होल है ये बड़ा हो गया है, जो कि आर्मेचर के बूस्ट में, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आर्मेचर का बूस्ट है। तो देखिए बैलेंस गड़बड़ाने का कारण ये है। जब ये बूस्ट अच्छा रहता तो इस तरह से हिलता नहीं। इस तरफ हिलने का मतलब चोक का बैलेंस गड़बड़ाना। अगर ये फिक्स रहता और इस तरह से घूमता तो चोक का बैलेंस बिगड़ता नहीं। तो एक प्रॉब्लम, तो ये कम कीमत वाली ड्रिल मशीन है क्योंकि बेरिंग की जगह ये बूस्ट लगा है। ये लोहे का बूस्ट। जब आप कंपनी वाली ड्रिल मशीन खरीदते तो इसकी जगह बेरिंग लगा रहता है इस कैम होल्डर में, इस तरह से, और बेरिंग घूमता है तो ये ज़्यादा घसता नहीं। तो ये कम कीमत वाली ड्रिल मशीन है, इसलिए इस तरह का लोकल बूस्ट इसमें दिया गया है। तो एक प्रॉब्लम ढूंढ चुके हैं हम, बूस्ट खराब। अब कैम होल्डर के दूसरे तरफ को होल को हम चेक करेंगे। इसका होल भी कहीं बड़ा हो तो नहीं गया। तो इसके लिए हम चोक को लेंगे क्योंकि इस जगह चोक लगता है और इसे चेक करेंगे। तो देखिए दोस्तों, इसका भी होल बड़ा हो गया है, जिस कारण से ये इस तरह से हिल रहा है। अगर ये होल सही रहता इसके बराबर, इस सॉफ्ट के बराबर, तो इसमें फिक्स हो जाता, ये हिलता नहीं, अपनी जगह खड़ा रहता। तो कैम होल्डर भी ख़राब हो चुका है और ये आर्मेचर का बूस्ट। दोस्तों
कम कीमत वाली मशीन होने के कारण इसका कैम होल्डर भी प्लास्टिक का है, सिर्फ इस जगह मेटल किया गया है और इसका पूरा बॉडी प्लास्टिक का है। तो अच्छी ड्रिल मशीन में इस तरह की कैम होल्डर आती नहीं है। अब चलिए दोस्तों, हम इस कैम होल्डर को बदलते हैं और इस बेरिंग को भी बदलते हैं। तो मार्केट से हमने ये मेटल का कैम होल्डर खरीद कर लाए हैं, जो पूरी तरह से लोहे का है, और एक बेरिंग जो इसमें लगता है इस बुश की जगह। तो चलिए इसे लगाते हैं और हम ड्रिल मशीन को चालू करके देखते हैं। जो इसके अंदर से आवाज़ आ रही थी और चोक का बैलेंस गड़बड़ा गया था, सही होता है या नहीं। तो बेरिंग को लेंगे और नए कैम होल्डर में लगा देंगे। तो इसके अंदर बेरिंग लग गया है। अब चोक को लेंगे और इसे चेक करेंगे, कहीं इसका भी तो बैलेंस गड़बड़ाया नहीं। तो ये एकदम सही है। अब चलिए दोस्तों, इस नए कैम होल्डर को हम इसमें लगा देते हैं। तो उसके पहले हम आर्मेचर को लगाएंगे। उसके बाद कैम होल्डर के साथ आर्मेचर को भी लगाएंगे, नहीं तो ये लगेगा नहीं। तो इसके पहले इस बॉल को डालेंगे। तो ये लग चुका है और इसका बैलेंस भी सही है। अब चलिए इसके कवर को हम लगाते हैं, उसके बाद इस ड्रिल मशीन को चालू करके देखते हैं। तो दोस्तों, हमने ड्रिल मशीन के कवर को लगा के इसके सभी स्क्रू को हमने कस दिया। अब चलिए इस मशीन को हम चालू करते हैं और देखते हैं जो आवाज़ था इसमें वो ठीक हुआ है या नहीं। तो देखिए दोस्तों, ये बन चुका है। और इसका तो दोस्तों, इसके अंदर से बहुत ज़ोर से आवाज़ आ रही थी, वो ठीक हो गई और इसका बैलेंस भी ठीक हो गया। ये देखिए। तो दोस्तों, इस तरह से इस ड्रिल मशीन को बनाया जाता है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर से जरूर दबा दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।